नमस्ते रीवा, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, आपका त्यौहार बहुत ही अच्छा गया होगा। एक बार फिर हम आपके लिए लेके आए हैं ये आपका बेहतरीन तरीके से मॉडलर किचन, जो हमने यहाँ पे ट्रेली का यूज़ किया है। इसका लुक आप देख सकते हैं और यहाँ पे हमने लगाए हैं टेंडम बॉक्स। आप अगर हमारा वीडियो पूरा देखना चाहते हैं तो यूट्यूब में जाए और सर्च करें बिंद फर्नीचर रीवा और वहाँ पे देखें, पूरी जानकारी आपको मिलेगी। मटेरियल की यूज़ मिलेगा, हमने क्या पे यहाँ पे हार्डवेयर लगाए हैं, सब जानकारी आपको मिलेगी। गाइज, आप इंस्टाग्राम और फेसबुक में हमारे शॉर्ट वीडियो रहते हैं और अगर लॉन्ग वीडियो आपको देखना चाहते हैं, अगर आप देखना चाहते हो तो आप यूट्यूब में जाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वहां पे वीडियो लॉन्ग देखिए और पूरा मटेरियल का जानकारी, हर चीज़ की जानकारी A to Z आपको मिलेगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।